हाय नमस्कार मु मनाली आपण समस्त को स्वागत करुच्ची मो चैनल डिशेस विथ मना को आज आपण मानक पई नेकी आछि अंडा चॉप रे रेसिपी। आमे याको स्ट्रीट स्टाइल रे जेमती बना जाए सेमिति ही बनेबा। आपण देखिबे बहुत इजी बहुत कम टाइम रे आपण याको आराम से बने पारिबे। जदि भल लगे ताले प्लीज मो चैनल को सब्सक्राइब करनेबे। तो चलंतु स्टार्ट करबा आज रे रेसिपी। अंडा चॉप बनवाई प्रथम ये अंडा को आम बॉईल करवा से गैस रे पैन को बसई नहीं एवं 2 गिलास पानी देकी अंडा को मुझे देदेली और 1 चामच लुण ए आड कर नौची देन आपको कवर करके सिझापी छाड़ी नवा 15 ରୁ 20 मिनट पर देखु ये आम अंडा पूरा भल भाव में सीझीगला। आपको गोटे प्लेट को बाहर कर चोपा छड़े नवा। चलते ए नेक्स्ट प्रोसेस जावा। आम ये आलूर मसला को प्रस्तुत करवा। गैस रे पैन को बसई नहीं 2 चामच रिफाइन ऑयल देकी एबे एथिरे पियाज को देकी लाइट गोल्डन होला पर्यंत ताके भाजी नवा। एबे एथिरे ऐड कर नौची 2टी ग्रीन चिली ताको बेटी टिके आमे भाजी नवा। देखंतु पियाज ये आमर भलसे भाजी सारा पर एबे सब गुड़ाक गुंड मसला को देदेबा। 1 पिंच हलदी गुंड 1 पिंच लंका गुंड 1 पिंच धनिया पाउडर हाफ चमच जीरा पाउडर स्वाद अनुसार लुण देकी ए सब को ये पूरा भल भाव में आम मिसई नवा। आलू को मुझे सिझेला टाइम अल्प टिके लुण देकी ताको मो प्रेशर देइथिली ता अनुसार ये लुण को ऐड करनेली। आलू को सिझेकी ताको भल भाव में मैश कर नहीं सब गुड़ाक आलू को देदेबा। देन सब गुड़ाक भल भाव में मिसई नवा। एवं ऐड कर 1 पिंच गरम मसला को देन आपको सब गुड़ाक ये आम भलसे मिसई नवा। देखंतु ये सब गुड़ाक आलू को पूरा भल भाव में मिसई नहीं। बर्तमान आलू को 1 ରୁ 2 मिनट एमती कुक हाँपाई छाड़ नवा। 2 मिनट पर देखंतु आलू ये आमर पूरा भल भाव में होगला। बर्तमान आपको ठंडा हाँपाई गोटे प्लेट को चलते ए नेक्स्ट प्रोसेस को जीवा। गोटे बाउल रे 1 कप मो बेसन को नहीं गली एवं अल्प टिके लुण को ऐड करके भल भाव में मिसई नेली। देखंतु ये पूरा भल भाव में मिसई नहीं एवं अल्प अल्प पानी को ऐड करके गोटे बैटर रेडी करवा। टिके थिक बैटर को रेडी करेंगे जेमिति सी अंडा सहित कोट करिवो। एबे एथिरे कलर पे 1 पिंच मु हलदी गुंड को ऐड करूची। ऑप्शनल आपन चाहिले भी ऐड करेंगे ना को स्किप भी करि परिबे। देन आपको पूरा भल भाव में मिसई नेबे। एबे आपको आम रेडी कर रखी नहीं। चलते ए नेक्स्ट प्रोसेस को जीवा। देखंतु ये अंडा को जो बॉईल कर रखी थी भलसे चोपा छड़ी नहीं और बर्तमान आम आपको एमती 2 भाग में डिवाइड करनवा। आपको एमती छुरी साहाय्य भलसे मझे एमती लंबा लंबा करके काटी नेबे। देन ये सब गुड़ाक अंडा को एमती काटिके ये रखी नवा। देखंतु ये सब गुड़ाक अंडा को मुझे काटिके रखी नहीं। एबे आपको आम कोट करवा। देखंतु आम ये जो आलूर मसला प्रस्तुत कर रखी से ठंडा पूरा भल भाव में हो जाइए। बर्तमान हाथ में एमती टिके जेतिक क्वांटिटी दरकार सेतिक नेबे। देन ताको एमती सेप देदेबे। तापर हाथ साहाय्य एमती टिके भल भाव में स्प्रेड करने जेमती अंडा को आम काटिचे से साइज एमती टिके हाथ में एमती स्प्रेड करने। देन ये सब गुड़ाक एमती आलू को ये सेम सेप्र मुझे बनईकी प्लेट रे रखी नौची। देखंतु ये सब गुड़ाक आलू रेडी कर रखी नहीं। तो देखंतु आपको एमती अंडा सहित केमती कोट करेंगे। गोटे अंडा को नेबे ता ऊपर एमती आलू को रखी नेबे। देन ताको हाथ साहाय्य एमती पूरा भल भाव में चारिआडे सेट करेंगे। एमती ये सब गुड़ाक अंडा को आलू सहित कोट कर नवा आमे। देखंतु ये सब गुड़ाक अंडा को आलू सहित मु पूरा भल भाव में कोट कर नहीं। एबे आमे कौन करवा आपको आमे बेसन रे कोट करके सब गुड़ाक अंडा को छाणी नवा। फास्ट गोटे अंडा को देदेवे। देन बेसन रे पूरा भल भाव में आपको कोट करेंगे। देखो आपको ये पूरा भल भाव में एमती मु कोट कर नहीं। बर्तमान गैस रे तेल को ऑलरेडी गरम करके मु रखी नहीं थी। एबे ये अंडा को देकी भल भाव में आपको ये आम भलसे फ्राए हाँपाई दबा। देखंतु ये मु 3टी अंडा को नहीं। आपणकर पैन साइज देखिए आप अंडा को ये देदेवे और भल भाव में सब गुड़ा को गोटे साइड हो सारापर आर पाख साइड को लेउटिकी 2 पट साइड गुड़ाक भल भाव में क्रिस्पी है पर्यंत आपको ये फ्राए करने। एबे मु गैस फ्लेम को भी हाई रे रखी। मीडियम रु हाई रे मु रखिके सब गुड़ाक अंडा को ये मु फ्राए करनेली। देखिपे ये आमर अंडा चॉप बनिकी रेडी हो गला। एमती सेम प्रोसेस रे आउ बाकी तक अंडा चॉप को भी आम ये छाणी नवा। देखंतु ये आमर सब गुड़ाक अंडा चॉप बनिकी रेडी हो गला। तो चलतु एबे आम टोमाटो सॉस और चिली सॉस सहित सर्व कर नवा।
आपण मैंने देखिले अंडा चॉप मु केमिति प्रस्तुत कली। आपण आपको घरे थरे निश्चय ट्राए करूँ। आपण खातु, आपण फैमिली मेम्बर्स मान को खाइबा को दिंतु। केमिति लगिला मते कमेंट सेक्शन में मतामत निश्चय जनइबे। इवनिंग टाइम रे टी सहित खातु, बहुत भल लगी थाए। आपण को जदि मो रेसिपी भल लगी ताले प्लीज सब्सक्राइब करने। आपण सहित देखा पुणी थरे गोटे नुआ रेसिपी सहित। से पर्यंत टाटा बाय बाय, लव यू ऑल, थैंक यू फॉर वाचिंग माय वीडियो।